राम राम सारे ने। और आज का एक और व्लॉग हो गया चालू। ये आ गया मेरा भाई जिसका पेपर था। कैमरा मैन अपना आते ही हुई करेगा, पता नहीं दिखागा कि नहीं दिखागा, बाद की बात इससे कौन दिखाते हैं। आज हम ले आए बांगोट का शिव जी खतर दूध दाद मर ला कर करांगे। कल्लू फागा कल्लू शिव जी बांग चढ़ाओगे। शिव जी मर्द ज्यादा खुश होगा, क्यों लोग तो सुक्की बांग चढ़ा जनु क्या भाई गोट गोट का चढ़ा का गए भगत के पता तोड़ी सुन ले मारी मेरा के कह करा मुरादा पूरी करा दे। ब्याह तो करा लिया अपना, मनु इतनी तौड़ को नहीं बाकी कूट काट का आ गई माड़ी मोटी वीडियो उसकी भी पा देंगे बीच में। पर मेन वीडियो आई हो अपनी सिटी की टर्बो सिटी लेकर आए हैं शहर में आज पटियाला से। आज वो टर्बो सिटी सारी चीज़ों का लागा देखांगे। फार्म ट्रैक जॉन डियर अपनी गड्डी आ बुलट स्प्लेंडर का भी एडजस्टमेंट से करके चला कर दिखा देंगे। सारे के बाद बताओगे भी टर्बो सिटी किस तरह की क्या काम करा और कितनी सोहनी आवाज होगी, सब कुछ ना और बात बतानी है। बार बार जिद कर रहे हो आ रहे हो गोलू, ये मेरा चाचा का छोरा, ठीक है। इसने जिद पकड़ रखी अभी भाई मन्नू नहीं पता तेरा ब्लॉग में आना, तेरा गला आना, मन्नू सारा ब्लॉग में तेरा गला रहना। मैं चल रही जा भी मन्नू के आ सवेरे का चाह चढ़ रहा, पीछा नहीं छोड़ रहा, जमी लगो रहा बस क्या जुट रही है चल ठीक है, ये करा अग्गा ब्लॉग शुरू, इसका मुँह आके खुश हो जाएगा। यो सिटी है यहाँ लेकर आए पटियाला में, मनु 250 रुपये में मिल गई थी। यो ऑनलाइन लेने जाओगे तो 300 350 400 इससे कम मिलती को नहीं है। इस करके मैंने पहला मंगाने की करी तो थी भी मंगा लूँ, पर फिर वहाँ छोड़ पर कौन मंगावा महंगी आ मैं जब कड़े उरा पर गेड़ा लगागा अपना ले आवांगे। तो वहाँ गेड़ा लगे मिल गई। ये भी सौ बात पर लोग भी होगा कर लो। मनु बड़ी चाह थी भी अपना टर्बो पर की सीटी मारा ट्रैक्टर, पहले तो सेट फसला थी भी टर्बो इधर आवांगे बाद में, पर ये सीटी मिल गई। सारे बार ट्राई करके देखेंगे। आवाज तो मेरे ख्याल बुलट वा पूरी बढ़िया बनागी, बाकी देखो आज ट्राई करांगे। हम इसते वो जा लिया गुल्लू दिखा दियो उसने जानदा जी उतर गया क्या गुल्लू जी लग रहा पूरा लग रहा। पर साइकिल कहते धूप में खड़ा दी शाम कर दे पूरा कर दे शाम साइकिल का रंग उतर गया जिस तरह फिर इसकी जो सी यह चीज़ है ना, यो इसनु छेद का थोड़ी सी न्यू लवा लिया देंगे इसका, फिर करके दोबारा चलावा इसनु। ज़्यादा कुछ नहीं करया मंजे बदर का पाना गला छेद दी क्या नंबर का आयो 32 नंबर का सबसे बड़ा पाना हो जाता सेट। ये करा इसनु सेट ये तो होना चाहिए। इससे फालतू तो जेब भी नखरे करा गई, फिर तो पैसे खराब हो गए। लो ये होगी फिट। अरे सुनावा थानू बात ने सोचो गिर गया गिरे बंदा बच गया सेफली का और सेट पर लावांगे मेरे लंबे बाल दुखी हो करा। बाकी पहले क्लिप क्लिप ला कर रखे करते एक का सीजन में मैंने टोपी रखनी पड़ेगी ला लिया से अब इसमें तार का ये बनावा इसमें सेट का बढ़ती पड़ी है भाई, इतना कम काली कर दी थी कितनी सेट फलाए पीछे इसके भी बाद चेक करवावांगे। लो ये होगी फिक्स, इसमें करके देखना स्टार्ट रोक दे।
बाकी इसकी ना थोड़ा हवा इसका साइड का खड़का ज़्यादा इस करका इसके कहता कितने का आवाज की इसकी क्लियर इसकी कम आवा आवाज सीटी की साइड का सोनी तो बाकी सेट हो लगा सीटी ये घर आ लिए ये पहला बुलट पर लगा देखांगे सीटी नू भी इसकी आवाज़ किस तरह की लगेगी उसके बाद थानू बताओगे हूँ तो ये थोड़ा सा काम भी करने होंगे जर जोर सिखा रहा थोड़ा सा वो बस इस करका अभी भी वो चलाया नहीं था खासे दिन हो गए दोबारा मैकेनिक बुला का इस ठीक करवाया बैटरी बूटरी डाउन थी पे और ले जाएंगे इसमें एक दिन पूरी पुलिस शाइन सारी मरवा कर ले आएंगे इस पूरा ओके रिपोर्ट कर देंगे। चलो पहला यो काम कर लें जो सा काम आए हैं। चलो फिर ये बुलाओ पहला इसका भी सीटी लाकर बुलट भी देखना करता स्टार्ट गड्डी भी अपनी बाहर खड़ी है जो तो मन दिखा जो पूरा पूरा चलेगा इस पर होगी फिट देखा कर स्टार्ट बाकी वो भी अपने जिम का सामान पड़ा यो भी इसको करका पड़ा पहले करे कर दे जिम फिर छोड़ दी सीजन करका दोबारा शुरू करी फिर सीजन करका छोड़ दी कि फिर सीजन आ गया चलता रहा। बाकी लगा तो एन था है तो पहले की स्टार्ट है बुलट वो ही नहीं करता आज इसनू भी पता हाँ भी वीडियो मारने लग रहा हूँ इस करके फटाफट स्टार्ट हो दिया हमारा। चले खोल का वो अपनी गड्डी वो आ रहा HF डिलक्स दोनों का लाऊंगी। बस ठीक है बाकी ठीक है लानी इतनी औखी भी नहीं है एक 8 नंबर का नट खोलना रोज बैठना जो मेरा दादा का मोटरसाइकिल पुछते नहीं मोटरसाइकिल इसका भी देखा नहीं करता इंतजाम दादा वाला में कर देंगे सीटी सीटी मुला का ये देख सका मोरी बहुत ज्यादा पतली है इसकी है कौन बोलना है बराबर तो वही बोल रहा सीटी की बनी कोई बात अरे असल बन भी जाती मोटरसाइकिल हो तसला शुरू नहीं लग सकती है क्या करा सारे कुत्ते पंगे करके देखेंगे पापा लाऊंगी गड्डी का इसका भी ठीक है जो सी चीज़ पर फिट आई हूँ तो गड्डी गुड्डी पर मैं लाने खतर लिया भी को और लादा भी को गड्डी पर तुम्हें चाहे इस पर जच भी जाइए हो क्योंकि इस पर पापा कर दे होगा। होगी फिट स्टार्ट पता नहीं पूरी बढ़िया भाई बटन तो हो रहा है इसकी बात डाल नहीं रही पता नहीं बन रही लो ला लो का देखा नीचे की साइड ला गड्डी की तो बन दे रही
यो था आज का अपना एंड ऑफ द व्लॉग। अरबुआ ते कर दी मैंने नमस्ते शिखर दोपहरा अरीब थम बस नहीं बता दो भी सीटी कौन सा पलानी है उस पर सीटी ला देंगे। आज 71 व्लॉग में ही हुई हूँ तो क्या अब तो 2-3 दिन में मैं शायद पढ़ाई शुरू कर लूँ। इस कर का व्लॉग माड़ा मोटा लेट हो उसका पर मम जिस 71 भांग घुटन लग रहे थे भोलेनाथ 71 जब लेने गए थे शिवलिंग और मतलब सपाटिक का शिवलिंग आयो हरिद्वार गए थे वो कब मैंने व्लॉग बनाया था वह बनाया था मैंने इस चक्कर में भी चलो सारे गांव वाले कह रहे थे कि मम भी जाओगे फिर ऑन दी स्पॉट बने को नहीं प्लान अपना फिर मम कह रहे वहाँ चल यार हम नहीं जा सके नहीं थर ते सारा हरिद्वार दिखावांगे हम टेंशन ना ले इस करके उसका भी व्लॉग बनाए थे वो मैंने अच्छी तरीके नहीं बना रखे हैं सिर्फ न्यू था भी यहाँ गाँव वाले देख लेंगे इस करके बना दिया था तो वो वाले भी मैं पा दूंगा बहुत बढ़िया व्लॉग है जरूर देखियो पार्टा में पाऊंगा 1-2-3 क्योंकि बहुत लंबे लंबे व्लॉग आऊँ ठीक है फिर आज 71 बाय बाय और टेंशन नहीं लेनी।